मध्य प्रदेश और राजस्थान में जानलेवा कफ सिरप कोल्ड ड्रिंक पीने से करीब 11 बच्चों की दर्दनाक मौत के बाद पूरे देश में हड़कंप मच गया है। इस गंभीर मामले को देखते हुए तमिलनाडु सरकार ने त्वरित और सख्त कार्रवाई करते हुए कफ सिरप कोल्ड ड्रिंक की बिक्री पर राज्य भर में पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया है। साथ ही संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि इस सिरप को तुरंत बाजार से हटा दिया जाए ताकि राज्य में इसकी उपलब्धता समाप्त भी किया जा सके। बता दें कि कफ सिरप विवाद ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया है।